लोयन, लोयन को हिंदी में शेर कहते हैं। एलिफेंट, एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। जिराफ, जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। टाइगर, टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। काऊ, काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। केट, केट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। मंकी, मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। हाइना, हाइना को हिंदी में लकड़बग्गा कहते हैं। वोल्फ, वोल्फ को हिंदी में भेड़िया कहते हैं। गोट, गोट को हिंदी में बकरी कहते हैं। शीप, शीप को हिंदी में भेड़ कहते हैं। रेबिट, रेबिट को हिंदी में खरगोश कहते हैं। लेपर्ड, लेपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। जेब्रा, जेब्रा को हिंदी में जेब्रा कहते हैं। पांडा, पांडा को हिंदी में पांडा कहते हैं। डियर, डियर को हिंदी में हिरण कहते हैं। हॉर्स, हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। बफेलो, बफेलो को हिंदी में भैंस कहते हैं। केमल, केमल को हिंदी में ऊंट कहते हैं। डॉग, डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं।